नमस्कार, मेरा नाम मोनिका सिंह है और आज की कविता मैं उम्र के उस फेज़ को डेडिकेट करना चाहूँगी जहाँ आप प्रेमी प्रेमिका से पति पत्नी और पति पत्नी से माँ बाप बन जाते हैं, जहाँ प्यार जिम्मेदारियों की एक चादर ओढ़ लेता है और अक्सर होकर भी थोड़ा छिप सा जाता है। तब जीवन साथी के मन में कई बार कुछ शंकाएं घर कर लेती हैं, जैसे अब इस रिश्ते में पहले जैसा कुछ बचा ही नहीं है। लेकिन जैसे जैसे ये जिम्मेदारियां कम होती हैं, प्यार फिर उभरने लगता है और शायद इसीलिए लोग कहते हैं कि बुढ़ापे में प्यार फिर बढ़ जाता है। तो ये कविता है परिवर्तन की उस यात्रा की जो आप जवानी से बुढ़ापे तक तय करते हैं। तो सुनिएगा और रिलेट करने की कोशिश कीजिएगा। क्या समझोगे खामोशी मेरी या जुबां का साथ ज़रूरी है? क्या समझोगे खामोशी मेरी या जुबां का साथ ज़रूरी है? तुम हो तो ज़िंदगी है वरना हर खुशी अधूरी है। कि माना अपनी फ़ोन पर अब घंटों बातें नहीं होती, जहाँ मैं और तुम हो केवल ऐसी मुलाकातें नहीं होती। होता है ना, शुरू में ऐसा लगता है कि एक वो और एक मैं, बस यही दुनिया है, बाकी सब मोह माया है। तो कि माना अपनी फ़ोन पर अब घंटों बातें नहीं होती, जहाँ मैं और तुम हो केवल ऐसी मुलाकातें नहीं होती। दिन और रात वही है लेकिन उनमें भी पहले सी बात नहीं। बेमतलब तोहफ़ों की होती मुझ पर अब बरसात नहीं। पर जब भी झांकूं तेरी आँखों में दिखती मेरी परवाह पूरी है। पर क्या समझोगे खामोशी मेरी या जुबां का साथ ज़रूरी है? हाथों में हाथ नहीं होते अब, हाथों में हाथ नहीं होते अब, कदम साथ में चलते हैं। तेरी मेरी आँखों में अब सपने अपनों के पलते हैं। उलझे रहते हैं हम तुम अब अपने अपने कामों में। जिक्र पड़ोसी का होता अब प्यार भरे सप्तानों में। बेबी बाबू शोना जैसे, बेबी बाबू शोना जैसे नामों से माना अब थोड़ी दूरी है। पर क्या समझोगे खामोशी मेरी या जुबां का साथ ज़रूरी है? थैंक यू। कुछ बोझ तुम्हारे कंधों पर, कुछ बोझ तुम्हारे कंधों पर, कुछ मैं भी साझा करती हूँ। कुछ बोझ तुम्हारे कंधों पर, कुछ मैं भी साझा करती हूँ। कितना भी मैं झगड़ूं तुमसे, तुमको खोने से डरती हूँ। अगर मैं अपनी बात कहूँ तो मैं खुशी में शायद अपने हस्बैंड को सबसे पहले याद करूँ ना करूँ, लेकिन मैं दुख में सबसे पहले उन्हीं को ढूंढती हूँ। और मुझे लगता है कि केवल 7 फेरों में वो ताकत होती है जो आपको एक दूसरे के प्रति इतना समर्पित करती है कि उसकी खुशी आपकी खुशी और उसका दुख आपको अपना दुख लगने लगता है। वरना रहने को तो लोग लिव इन भी सालों तक रहते हैं पर स्वीकार नहीं कर पाते। कुछ बोझ तुम्हारे कंधों पर, कुछ मैं भी साझा करती हूँ। कितना भी मैं झगड़ूं तुमसे, तुमको खोने से डरती हूँ। तुम सौंदर्य मेरे यौवन का, तुम सौंदर्य मेरे यौवन का, मुझे गहनों की क्या ज़रूरत है। हर पल तेरा साथ मिले अब दिल को इतनी सी हसरत है। मेरी काली गहरी रातों की, मेरी काली गहरी रातों की तू एक सुंदर सुबह सुनहरी है। पर क्या समझोगे खामोशी मेरी या जुबां का साथ ज़रूरी है? जल्द वो दौर भी आएगा, जल्द वो दौर भी आएगा जब हम फिर तन्हा रह जाएंगे। आज सिखा रहे चलना जिनको वो बच्चे कल पंख लगा उड़ जाएंगे। कहाँ गुजारी उम्र ये सारी, कहाँ गुजारी उम्र ये सारी, हम सोच सोच पछताएंगे। एक दूजे का साथ निभाने फिर हम दोनों ही रह जाएंगे। तब तक ख्वाबों को पूरा करने की दिल से पूरी मंजूरी है। पर क्या समझोगे खामोशी मेरी या जुबां का साथ ज़रूरी है? थैंक यू। तो ये थी मेरी कविता और लास्ट में मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि तुमसे जन्मे एहसासों को अभी और भी कहना बाकी है। तुमसे कहने जन्मे एहसासों को अभी और भी कहना बाकी है। चलते रहना संग तुम यूं ही, सफ़र प्यार का बाकी है, सफ़र प्यार का बाकी है। थैंक यू वेरी मच। अगर मेरी कविता पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा। थैंक यू।